एक बार जंगल में बबलू बंदर एक पेड़ पर झूल रहा था। तभी उसे जमीन पर एक सुनहरा दरवाजा दिखा। उसने अपने दोस्तों चीकू हिरन और टोनी तोते को बुलाया। तीनों ने मिलकर दरवाजा खोला और सामने था एक जादुई जंगल जहां पेड़ रसगुल्ले जैसे थे और फूल गाना गा रहे थे। तभी वहां की रानी हाथी रोते हुए मिली। वो बीमार थी। तीनों दोस्तों ने मिलकर उसे जड़ी बूटी लाकर दी और उसकी मदद की। रानी बोली, सच्चे दोस्त ही सबसे बड़ी दौलत होते हैं।